तो मैं आज आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो 420 वोट 420 वोट वाला जो एम्पलीफायर है, मोनो एम्पलीफायर है, जिसका मैंने पहले रिव्यू बनाया हुआ है और उसमें मैंने ये 24024 का 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है और मैं आज उसका टेस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों का कमेंट था कि भाई उस पर दो 12 इंची वूफर चलते हैं कि नहीं चलते, वो देखना है। तो मैंने एक बड़ा ये टावर स्पीकर बनाया है, बहुत बड़ा है, उसका हाइट 4 फीट है। उसका वीडियो मैं कैसे बनाया उसका वीडियो मैं बाद में मैं बनाऊंगा। तो अभी इसके ऊपर ये छोटा सा एम्पलीफायर चेक करेंगे कैसा आवाज़ देता है। तो उसमें मैंने जो स्पीकर लगाए हैं वो दो वूफर है जो 150 वॉट के हैं। ऊपर मिड रेंज है, वो भी 150 वॉट की है। ऊपर ट्विटर है, वो 60 वॉट का है। और सभी वूफर का मैग्नेट 120 mm का मैग्नेट है और मिड रेंज का मैग्नेट भी 120 mm का मैग्नेट है। बहुत बड़ा मैग्नेट है सबका। तो आज मैं उसमें आपको मिड रेंज, वूफर और ट्विटर सबका साउंड सुनने मिलेगा। तो मैं उसको चालू करके आपको साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो अभी मैं उसको चालू करके आपको दिखाऊंगा और उसमें नेटवर्क भी लगाया हुआ, उसका वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। अभी सिर्फ ये मिड रेंज, ट्विटर और वूफर का साउंड कैसा आता है वही मैं आपको दिखाऊंगा। और ये एम्पलीफायर कैसा चल रहा है, छोटा सा एम्पलीफायर कैसा चल रहा है, वो भी उस पर पता चलेगा। तो मैं ये दूसरा एक सॉन्ग बजा रहा हूँ, ये हिप हॉप बीट का रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक है। उसका साउंड आपको कैसा लगता है? पहले मैंने बजाया था वो लैपटॉप पर था, अभी ये सेल फोन पर मैं बजा रहा हूँ।
तो दोस्तों और एक सॉन्ग सुनते हैं। पार्टी मिक्स बहुत अच्छा सॉन्ग है, मुझे बहुत पसंद है और ये स्पीकर पर बहुत अच्छा बजता है और ये एम्पलीफायर भी उस पर बहुत अच्छा काम कर रहा है। 24024 का ट्रांसफार्मर है, बिल्कुल लेकिन बिल्कुल गर्म नहीं होता और ये भी इतना ज़्यादा गर्म नहीं होता। गर्म होता है, गर्म तो होता है। अभी मैं ये सॉन्ग चालू करके आपको सुनाऊंगा। दोस्तों ये अभी मैंने तीसरा गाना आपको सुना दिया। मेरे दिल को भी बहुत गाने सुनने का दिल होता है, इसलिए सोचा दोस्तों को भी गाना सुनाया जाए। ये एम्पलीफायर बहुत अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना गर्म भी नहीं होता और इतने बड़े 450 वॉट के टोटल स्पीकर है। और ये जो बाहर से प्लाईवुड है और अंदर से मैंने पूरा MDF लगाया हुआ है, 2 पीस में बनाया हुआ है, इसलिए बाहर से प्लाईवुड दिखता है, अंदर से पूरा MDF से बनाया है। बहुत मेहनत की है उसके लिए, इसलिए उसका साउंड भी बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये मोनो एम्पलीफायर मैंने स्टेरियो लेफ्ट और राइट दोनों साथ में लगाकर उसमें इनपुट दिया था, इसलिए आवाज़ में थोड़ा चेंज आता है। कम्प्लीटली 2 चैनल का एम्पलीफायर होता है तो अच्छा बजता है, फिर भी ये भी
इसका जो परफॉर्मेंस था, जो आपको मैंने बताया, ये इतना गर्म नहीं होता और ये थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है, थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है। अभी घंटा 2 घंटा 3 घंटा चलाएंगे तो ज़्यादा गर्म होगा, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उस पर 12 इंच वूफर उसके ऊपर बजते हैं, तो मैंने आपको बता दिया। ये बहुत बड़ा टावर स्पीकर है, तो उसका मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा। उस पर सनमाइक का और सब कुछ लगाने का है, तो उसका वीडियो मैं बाद में बताऊंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।